हेलो दोस्तों, कैसे हैं, क्या हाल चाल। हेलो दोस्तों, कैसे हैं, क्या हाल चाल। देखिए दोस्तों, पानी हमारे घर में चू रहा है कितना तेज आप लोग को दिखाई दे रहा होगा कि सारा पानी घर में चुआ है। दोस्तों देखिए, एकदम घर पोड़ नहीं है, इतना पानी चुआ है। दोस्तों देखिए, क्या करें, हम लोग इतना गरीब है। आप लोग आगे बढ़ाना नहीं चाहते हो। दोस्तों देखिए, देखिए कितना पानी चू रहा है। पानी बहुत तेज भी उठा है। देखिए इतना बारिश हो रही है, इतना तेज। बाहर चौकी की बाहर पड़ी हुई भीग गई एकदम। बने रहिए हमारे ब्लॉग में दोस्तों। आइए दिखाते हैं हम लोग को थोड़ी सी दया हो मुझको, तो आगे बढ़ाइए हमको, आगे बढ़ाइए। लाइक सपोर्ट ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए दोस्तों, लाइक सपोर्ट ज़्यादा कीजिए। आप लोग की दुआ है, सपोर्ट कीजिए हमारे को।